हाय दोस्तों, आज मैं बात करूंगा टोरेक्स सिरप के बारे में। यह टोर्क कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। इसके एमआरपी की बात की जाए तो यह 100 ml में 138 रुपए का आसानी से मिल जाएगा। इसके कंपोजिशन की बात की जाए तो इसमें डाइफिलाइन हाइड्रामाइन एसियल, टर्पिन हाइड्रेट, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट होता है। इसके यूज की बात की जाए तो यह बलगम वाली और सूखी खांसी दोनों में बहुत अच्छा काम करता है, लेकिन इसे लेने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।